नमस्कार। विद्यासागर आयुर्वेदा से मैं डॉक्टर अमित कुमार आज आपको ज़ुकाम के बारे में बताऊंगा। कई पेशेंट हमारे पास आते हैं, जी हमें साइनस एलर्जी है, जी हमने नाक की हड्डी बड़ी हुई थी, हमने ऑपरेट करवा लिया, उसके बाद भी हमें ज़ुकाम छींकें तंग करती हैं। कई पेशेंट ये कहते हैं कि जी हमारा नाक का मांस बढ़ा हुआ था, हमने वो ऑपरेट करवा दिया, उसके बाद भी हमें ज़ुकाम रहता है, छींकें रहती हैं और एलर्जी की दवाइयाँ खा खा के तब भी हमें आराम नहीं आ रहा। तो मैं आज आपको इस वीडियो में यही कोशिश करूँगा कि ऐसी दवाई बताऊँ, ऐसे नुस्खे बताऊँ जिससे सभी तरह के ज़ुकाम में आपको फ़ायदा मिले। ज़ुकाम ज़्यादातर गर्म सर्द से शुरू होता है और एलर्जी में बदल जाता है। मौसम बदलने पे जो ज़ुकाम होता है, नॉर्मली जो छोटा मोटा ज़ुकाम होता है वो तो 3 से 7 दिन में ख़त्म हो जाता है, अपने आप चला जाता है। लेकिन कुछ शरीर में इम्यूनिटी कमज़ोर होने के कारण उनमें रह जाता है और एलर्जी का रूप धारण कर लेता है। तो उसमें हम घरेलू नुस्खों में क्या यूज़ कर सकते हैं? सबसे जो ये चीज़ें बता रहा हूँ मैं आपको, ये सभी तरह के ज़ुकामों में काम करता है और बहुत अच्छा आजमाया हुआ है। 1 कप पानी में चम्मच का चौथा हिस्सा नमक डाल के गरम करके उससे गरारे करने से काफ़ी अच्छा आराम मिलता है। ज़ुकाम में कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, इससे कफ पिघला रहता है। बड़ी इलायची ना लेना चाहें तो छोटी इलायची भी ले सकते हैं। सौंठ, मिर्च, घरेलू नुस्खे है ये, और लौंग, दालचीनी और धनिया इसलिए लेना आप क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें लेते हैं तो ये गर्म तासीर की होती है, गर्मी करती है अंदर, तो धनिया मिला लेने से इनकी तासीर ठीक हो जाती है। और इनको सबको बराबर मात्रा में ले लें, पीस के रख लें। 1 चम्मच ये और 1 चम्मच शहद मिला के सुबह दोपहर शाम को चाटें। इससे किसी भी तरह का ज़ुकाम हो उसमें बड़ा अच्छा लाभ मिलता है। इसके बाद दूसरा नुस्खा है ये, हल्दी लगभग 10 ग्राम के करीब साबुत हल्दी ले लेना। इसका पोषक दाना 5 ग्राम के करीब। इसके बाद सफ़ेद मिर्च आती है, भूरी मिर्च, वो लगभग 2.5 से 3 ग्राम के करीब। इनको ला के पीस के इनके बराबर वज़न का काल्पिक मिश्री लेना, जिसमें धागा लपेटा हुआ होता है, धागे के साथ लिपटी हुई थी। दूसरी मत लेना, वो चीनी से बनी होती है, वो नुकसान करती है। तो इन सब को अलग अलग पीस के मिक्सी, पहले हम आमदस्ते में कूट लें, फिर मिक्सी में अच्छी तरह पाउडर बना लें पीस के। 1 चम्मच सुबह शाम गर्म दूध के साथ लेने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। तीसरा, गर्म पानी में अमृत धारा की 6 बूंदें डाल के टॉवल आगे रख के भाप लेने से ज़ुकाम में बहुत अच्छा राहत मिलता है। अमृत धारा मैं अभी आपको बनाने का तरीका समझाऊंगा। अमृत धारा को 1 चम्मच देसी घी में गरम करके, देसी घी को, उसमें 6 बूंद अमृत धारा डाल के उससे माथा, नाक, गला, छाती, पसली, पीछे पीठ, सोते समय मालिश करने से ज़ुकाम में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इसके बाद अगला घरेलू नुस्खा है, सरसों का तेल अच्छी कंपनी का लें और उसमें लगभग मान के चलो कि 10 ग्राम सरसों का तेल हो तो उसमें 10 ग्राम के करीब प्याज का रस निकाल के, प्याज को कद्दूकस करके या कूट के कपड़े में निचोड़ के रस निकाल लिया, उसको दोनों को अच्छे से कटोरी में डाल के गरम कर लो और कोशिश करो कि वो रस जल जाए, सिर्फ तेल तेल रह जाए। उसमें से चरचर की आवाज़ आनी बंद हो जाएगी, जब आप पे चढ़ाओगे ना तो चरचराहट की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो जो तेल बचेगा ना, वो सोते समय 3 बूंद इस नाक में, 3 बूंद इस नाक में डाल के खींचें। तो इससे पुराने से पुराना नज़ला, ज़ुकाम, छींके आना, मांस बढ़ा हुआ होना, हड्डी बढ़ी हुई होनी, जिसके कारण ज़ुकाम से पेशेंट परेशान रहता है, वो बड़ा राहत अच्छा मिलता है। अच्छा, एक बात और, भाप और मालिश ये आप रात को ही करें, दिन में मत करें, उससे थोड़ा सर्द गर्म होने का डर रहता है। और जो ज़ुकाम की, खांसी की कभी भी कोई भी दवाई खाएं तो सब कुछ खाने के बाद खाएं। उसके बाद अगर मान लो आपको कुछ खाना भी है तो 1 घंटे बाद लें। और
पीना है तो गुनगुना पानी, बहुत इमरजेंसी लगे तो पिए, तब देखिए पूरा लाभ मिलेगा। इसके बाद एक आता है दालचीनी का पाउडर, वो भी आप शहद में मिला के, तुलसी के पत्तों का रस शहद में मिला के आप सुबह शाम ले सकते हैं। इनमें से कोई सी भी एक चीज़ लें जो आपको ठीक लगे, लेकिन आप मालिश का और नाक में डालने का ये ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके बाद हम बताते हैं, जैसे जो जिनके पास समय नहीं है, समय की कमी है, तो वो थोड़ा सा बनी बनाई दवाइयाँ भी बता देते हैं। लेकिन एक नुस्खा और है जो शरीर की इम्यून पावर बढ़ाता है, जिससे एलर्जी तभी होती है जब आपकी इम्यूनिटी वीक होती है। और ये सभी तरह के जुकाम, एलर्जी आपको तभी होते हैं जब आपके अंदर इम्यूनिटी कमज़ोर है। और किसी भी तरह, जैसे सर्द गर्म हो गए या मान लो कैसे भी, लेकिन आपको ये करता, ये सभी जुकाम ज़्यादातर कहते हैं जुकाम, फ्लू वायरस इन्फेक्शन के कारण होते हैं। वायरस इन्फेक्शन नाक के अंदर इस दीवार पे, गले की दीवार पे चिपक जाते हैं और वहाँ पे इन्फेक्शन क्रिएट करते हैं। तो अगर मान लो कि आपका इम्यून पावर ठीक है तो 3-4 दिन में, 1 हफ्ते में, 10 दिन में ठीक हो जाओगे आप। लेकिन अगर आपका इम्यून पावर वीक है तो ये नज़ला बन के आगे क्या करेगा, नाक पे नुकसान करेगा, साइनस पे नुकसान करेगा, कानों पे नुकसान करेगा, आँखों पे, बालों पे। कईयों को देखा होगा जी, नज़ले के करके मेरे बाल सफ़ेद हो गए जी, आँखें कमज़ोर हो रही है, ये नज़ला ही करता है। किसी का कान बहने लग जाता है। तो चलिए, ये तो हो गया सिम्टम्स में। मैंने आपको बता ही दिया कि नाक किसी का बंद रहता है, किसी का। जुकाम के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, सबको पता ही रहता है। इसलिए मैंने आपको ज़्यादा, क्योंकि कम से कम समय में सारा कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो किसी को छींकें आती हैं, नाक बहता रहता है, किसी के सिर में दर्द रहता है, शरीर में दर्दें रहती हैं, बुखार रहता है, शरीर में टूटापन रहता है, ये सब सिम्टम्स में आ जाते हैं। कारण में मैंने आपको सबसे मेन बताया कि ज़्यादा से ज़्यादा सभी तरह के जुकाम का वायरस इन्फेक्शन होता है। अब वो कारण में और आ जाते हैं, जैसे कि मान लो आप सर्द गर्म हो गए, वो इसके बाद के कारण हैं। तो लेकिन सबसे पहले तो ये वायरस ही इन्फेक्शन क्रिएट करता है। इसके बाद हम जो एक इम्यून पावर बढ़ाने के लिए बता रहा हूँ, कंटिकारी, छोटी कटेली भी कहते हैं उसको, वो आप ले लें 10 ग्राम। इसके बाद गिलोय ले लें 10 ग्राम। इसके बाद मुलेठी ले लें 10 ग्राम। इसके बाद अंजीर ले लें 10 ग्राम। मुनक्का ले लें 10 ग्राम। इसके बाद खजूर आते, पिंड खजूर भी कहते हैं, 10 ग्राम ले लें। अब ये होगी 6 चीज़ें। 6 चीज़ों का मतलब 60 ग्राम। ये आपकी 2 डोज है, मतलब 30 ग्राम की 1 डोज है। अब इनको ला के घर में कूट के, ठीक है, इसको बढ़ाना चाहें तो एक गुलबनक सा आता है, वो भी बहुत अच्छा रहता है, बांसा बोलते हैं। 8 चीज़ें होगी, मतलब ये होगी 80 ग्राम। 80 ग्राम को आप मान के चलिए 20 ग्राम के हिसाब से 4 डोज बना लीजिए। तो इनको कूट के अच्छे से ला के 1 कप पानी में डाल के 20 ग्राम डालेंगे और पकाएंगे। जब पानी आधा कप बच जाए, उसको छान के उसमें मीठा मिला के, जो शहद बहुत अच्छा रहता है, इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत अच्छी मदद करता है, तो शहद हम डाल के उसको सुबह भी पियेंगे, शाम को भी पियेंगे। कैसा जुकाम, एलर्जी ठीक हो जाती है। जो मैंने पहले बताए हैं उन नुस्खों के साथ इसे ज़रूर आप अपनाना, क्योंकि ये शरीर की इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, शरीर को स्ट्रॉन्ग भी करता है, ताकतवर भी बनाता है और वायरस को ख़त्म करने की जड़ से शक्ति रखता है। तो इसलिए कई जो लोग बहुत गलती कर देते हैं, खाली वही इस्तेमाल करते हैं, इम्यूनिटी बढ़ाने वाली चीज़ नहीं लेते, जबकि ये बहुत ज़रूरी होती है। विटामिन सी में आप आंवले का पाउडर भी शहद में मिला के खा सकते हैं, चाट सकते हैं सुबह शाम, वो भी बड़ा अच्छा रहता है। और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए अब रेडीमेड में बता रहा हूँ, च्यवनप्राश आता है आजकल। च्यवनप्राश सिरप में भी आने लग गया है, कैप्सूल फॉर्म में भी आने लग गया है, कंपनियाँ अलग अलग बनाती हैं। आप जो आपको पसंद हो तो च्यवनप्राश सुबह शाम ज़रूर लें, वो इम्यूनिटी बढ़ाता है, जिससे एलर्जी जड़ से चली जाती है। इसके बाद तालिसादी चूर्ण, शैतोपलादी चूर्ण और अबरक भस्म, स्फटिक भस्म, टंकन भस्म, ये आप ले आएँ। 10 ग्राम स्फटिक भस्म, 10 ग्राम अबरक भस्म, 10 ग्राम टंकन भस्म और तालिसादी चूर्ण और शैतोपलादी चूर्ण, इनको ला के अपना आधा चम्मच के करीब तालिसादी चूर्ण, आधा चम्मच के करीब शैतोपलादी चूर्ण और 1 चुटकी, लगभग 1 चुटकी में इतना आ जाता है, या
माचिस की तीली पे जितनी भस्म उठाई जाए उतनी भस्म, सफटीक भस्म, उतनी ही अबरक भस्म, उतनी ही टंकन भस्म मिला के, शहद मिला के सुबह शाम चाटे। ये रेडीमेड मेडिसिन में आज गई आपकी बनी बनाई मिल जाती है आपको मार्केट से। इसके बाद ये तो हो गया रेडीमेड। अब हम इसमें क्या खाएं क्या ना खाएं, क्योंकि परहेज़ के बिना ये सब नुस्खे अधूरे हो जाते हैं। कई पेशेंट कहते हैं जी हमें इसमें दही लस्सी मेरे से नहीं छूटेगी या चावल नहीं छूटेगी। उनके लिए बहुत नुकसानदायक है, क्योंकि देखो दही लस्सी जुकाम वाले पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। इसलिए दही लस्सी को आप ज़रूर छोड़ दें। बर्फ़ का पानी, दही, परहेज़ में बता रहा हूँ, दही, लस्सी, चावल, केला, मूंगफली, ये सब कफ बनाने वाली चीज़ें हैं, तो आप इनको बिल्कुल भी परहेज़ रखें। क्या खाना चाहिए मैं थोड़ा ये बता देता हूँ। पोषक दाना भी सब्ज़ी में डाल के आप खाएं। सब्ज़ी कई जगह तो सब्ज़ी में ज़रूर ही डालते हैं पोषक दाना। दूसरे नंबर में आप इसमें भुने हुए चने खा सकते हैं, ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। इसके बाद दूध में कोई घी डाल के पीना चाहे तो वो भी पी सकता है। एक मैंने आपको बीच में बोला था कि मैं अमृत धारा ज़रूर बताऊंगा बनाने का तरीका। अमृत धारा बहुत ही कारगर होता है, तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। अमृत धारा में सत पुदीना 10 ग्राम, सत पुदीना के बाद पिपरमेंट भी बोल देते हैं सत पुदीना को, सत अजवैन 10 ग्राम, सत कपूर में आप भीमसेनी कपूर ही लेना। तीनों को बराबर मात्रा में लेके एक कंच की बोतल लेके उसमें डाल देना। ये थोड़ी देर बाद ही पानी हो जाता है। जब तीनों चीज़ें मिलती हैं तो पानी बन जाता है। तो इसे आप मालिश में यूज़ कर सकते हैं। अमृत धारा के बहुत ही इस्तेमाल होते हैं, आगे बताता रहूँगा। इसमें तो कहते हैं बहुत बीमारियों में इस्तेमाल होता है ये। दांत दर्द में, पेट दर्द में, जो निमोनिया में, जुकाम में, खांसी में, विक्स से भी अच्छा काम करता है। लेकिन इसको कोशिश करें डायरेक्ट ना लगाएं, देसी घी में मिला के लगाएं, क्योंकि ये डायरेक्ट लगाने से जलन करता है। और दूसरे नंबर में छोटे से छोटे बच्चे को भी आप देसी घी में, मैंने अभी बोला था पीछे आपको कि गर्म करके लगाने के लिए, तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा इससे। और आपके सर्दियाँ, ये सभी जुकाम, सभी तरह के जुकामों में आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। और नशे क्रम में जैसे नाक में डालने वाली दवाई का इस्तेमाल करें, जुकाम में खाने वाली दवाई का, इम्यून पावर बढ़ाने वाली दवाई का, और दूसरे नंबर में मालिश करने वाली दवाई का ज़रूर इस्तेमाल करें, आपको पूर्ण लाभ मिलेगा। और जैसा कि मैं हर वीडियो में आपको कहता हूँ कि मेरे बताए हुए नुस्खों से आपको पूर्ण लाभ मिले तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको लाभ ना मिले, आपकी तकलीफ़ बढ़ रही है या बढ़ती जाए, तो नज़दीक के डॉक्टर से या हमसे संपर्क अवश्य करें। धन्यवाद।